نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج ہم انشاءاللہ بیماری سے شفا کی دعائیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. صحت اور بیماری انسانی زندگی کے ساتھ ساتھ ہیں. انسان کی زندگی کے کوئی بھی دو دن ایک جیسے نہیں ہوتے. آج اگر انسان خوش ہے تو کل اداس ہوگا. اگر آج وہ اپنے جسم میں قوت محسوس کر رہا ہے تو کل بیمار ہو سکتا ہے. انسان کے اوپر دن میں بھی کئی بار مختلف طرح کی کیفیات گزرتی ہیں. کبھی انسان روحانی طور پر، جذباتی طور پر بیمار ہوتا ہے اور کبھی انسان جسمانی طور پر بیمار ہو جاتا ہے. بیماری کی کیفیت صحت کی کیفیت سے مختلف ہوتی ہے اور ہر انسان اس کو محسوس کر سکتا ہے. ایسی صورت میں انسان کو دوا کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اپنے لیے خوب خوب دعائیں کرنی چاہیے. بعض اوقات بیمار خود اپنے لیے دعا نہیں کر سکتا تو بیمار کی عیادت کرنے والے اور بیمار کو دیکھنے والے، اس کے دوست، رشتہ دار، عزیز، اقربا اور ایون ہسپتال کا عملہ مریض کے لیے ایسی دعائیں پڑھ سکتا ہے جو اس کے لیے شفا یابی کا ذریعہ ہو سکتی ہیں. تو بات یہ ہے کہ انسان ہر حال میں اپنے رب کا محتاج ہے اور اسے اپنی ہر ضرورت کے لیے اپنے رب کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اور خصوصاً قبولیت کے مواقع پر رات کا پچھلا پہر اس کے لیے بہت مناسب ہے. جب اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کو پکارتے ہیں کہ ہے کوئی جو مجھ سے دعا کرے تو میں اس کی دعا قبول کر لوں، ہے کوئی جو مجھ سے سوال کرے تو میں اس کو جواب دوں، ہے کوئی جو مجھ سے استغفار کرے تو میں اس کو بخش دوں، تو جب انسان بیمار ہو اور خصوصاً اگر ایسی بیماری کا شکار ہو کہ جس میں بظاہر شفا کی کوئی امید نہ ہو، تو اسے اور بھی زیادہ خشوع و خضوع کے ساتھ اور ایسے اوقات میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے کہ جلد از جلد صحت یابی ہو سکے. اور اس سلسلے میں کبھی بھی انسان کو اللہ تعالیٰ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. پھر یہ بات یاد رہے کہ جب انسان دعا کرے تو اس سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعریف کے کلمات کہنا نہ بھولے. تو آئیے آج ہم آپ کو دعا کرنے سے پہلے کچھ نئے کلمات بتائیں گے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حمد و ثنا پر مبنی ہیں. ربنا لک الحمد ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شيء بعد اہل الثناء والمجد احق ما قال العبد وکلنا لک عبد اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اے ہمارے رب، تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں جن سے آسمان اور زمین بھر جائیں، اور اس کے بعد جو تو چاہے وہ بھی اس سے بھر جائے. تو ہی تعریف اور بزرگی کے لائق ہے. بندے جو کہتے ہیں تو ان کا سب سے زیادہ حقدار تو ہے، اور ہم سب تیرے بندے ہیں. اے اللہ، جسے تو عطا کرنا چاہے اس سے کوئی روک نہیں سکتا، اور جسے تو نہ دینا چاہے اسے کوئی دے نہیں سکتا، اور کسی مرتبے والے کی بزرگی تیرے سامنے کوئی فائدہ نہیں دے سکتی، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کے علاوہ کوئی بھی اور ایسا نہیں ہو سکتا جو انسان کی مشکل کو آسان کر سکے. تو آئیے اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ بیماری کے اسباب کیا ہوتے ہیں، بیماریاں کیوں آتی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ بیماری اللہ کے اذن سے آتی ہے. جب تک اللہ سبحانہ وتعالی کا اذن نہ ہو، انسان پر کوئی کسی قسم کی مشکل آ نہیں سکتی. قرآن مجید میں آتا ہے ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، جو بھی مصیبت آتی ہے وہ اللہ کے اذن سے آتی ہے اور وہ تقدیر کا حصہ ہوتی ہے، اور اس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی حکمت اور مشیت کار فرما ہوتی ہے. اور وہ کیا ہو سکتی ہے؟ مثلا اللہ تعالی کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، اس کے گناہ معاف کرنا چاہتے ہیں، اس کو کسی خاص چیز کی سمجھ دینا چاہتے ہیں، تو اسے تکلیف میں مبتلا کر دیتے ہیں. کیونکہ بعض اوقات انسان زندگی میں اتنا مصروف ہوتا ہے اپنے روزانہ کے روٹین کے کاموں میں کہ وہ ٹھہر کر، رک کر، خاموشی کے ساتھ، وقفہ لیے بغیر کوئی ایسی بات سوچتا نہیں کہ جو اسے سوچنی چاہیے، جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ وہ سوچے. تو جب انسان بیمار ہو جاتا ہے تو ایک اور کنڈیشن میں آ جاتا ہے، وہ آرام کی کیفیت میں آ جاتا ہے. ایسی صورت میں انسان کو وہ باتیں بھی سوچنے کا موقع مل جاتا ہے جو عام طور پر وہ نہیں سوچتا.
फिर इसी तरह हमें हमारा दीन ये भी बताता है कि बाज़ औक़ात इंसान पर बीमारी या कोई भी तकलीफ उसके अपने हाथों की कमाई से आती है, यानी उसका अपना कोई गुनाह या कसूर होता है जिसकी बिना पर उसे वो तकलीफ पहुंचती है। कुरान मजीद में आता है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयअफू अन कसीर, और तुम्हें जो भी मुसीबत पहुंची तो वो इस वजह से है जो तुम्हारे हाथों ने कमाया, और वो बहुत सी चीजों से दरगुजर कर जाता है। इसी तरह बाज़ औक़ात इंसान की बीमारियां उसके किसी गुनाह का नतीजा होती हैं। उमर रजी अल्लाह अन्हु ने जब अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से बारिश की दुआ करने के लिए कहा तो उन्होंने कहा ऐ अल्लाह बेशक मुसीबतें गुनाहों की वजह से ही नाजिल होती हैं और उन्हें सिर्फ तौबा हटा सकती है। फिर इसी तरह एक और रिवायत में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब भी किसी रग या आंख को नुकसान पहुंचता है तो वो किसी न किसी गुनाह की वजह से होता है, लेकिन जो तकालीफ अल्लाह ताला वैसे ही टालता रहता है वो कहीं ज्यादा हो जाती है। फिर इसी तरह बाज बीमारियां इंसानों के एलानिया गुनाहों की वजह से भी होती है, जैसे कि एक हदीस में आता है जब किसी कौम में बदकारी आम हो जाती है और वो एलानिया उसका इर्तिकाब करते हैं तो उनमें ताउन और ऐसी मुख्तलिफ बीमारियां फैल जाती हैं जो कि उनसे पहले गुजरे हुए लोगों में न थी। अबू उमामा बाहिली से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस बंदे को भी बीमारी से पछाड़ दिया गया हो तो अल्लाह ताला उसे जब बीमारी से उठाता है तो वो पाक होता है। तो ये एक हकीकत है कि इंसान के गुनाह उसके लिए मुश्किलात का सबब बनते हैं। इमाम इब्नुल कय्यम अल जौज़िया लिखते हैं, उनकी एक मशहूर किताब है अद्दा व दवा, बीमारियां और इलाज, उसमें वो कहते हैं कि कोई भी गुनाह ऐसा नहीं कि जिसके असरात ना हो। इंसान से छोटी या बड़ी जो भी कोई गलती सादिर होती है उसके नतीजे में कुछ न कुछ असरात उसकी जिंदगी पर जरूर पड़ते हैं। हाँ, अगर अल्लाह ताला माफ कर दे तो वो और बात है, वरना हर गुनाह की एक तासीर होती है और उन तासीरात में से एक चीज ये है कि इंसान मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों में मुबतला हो जाता है। इसीलिए हम देखते हैं कि जब इंसान बीमारी में मुबतला होता है तो अल्लाह ताला उस बीमारी को उसके गुनाहों का कफारा बना देते हैं। जैसे हदीस में आता है कि जिस मुसलमान को कांटा चुभे या इससे ज्यादा कोई तकलीफ पहुंचती है तो अल्लाह ताला उसके जरिए उसके गुनाहों को इस तरह दूर कर देता है जिस तरह दरख्त से उसके पत्ते झड़ते हैं। तो इससे हमें ये पता चलता है कि बीमारियों के आने के मुख्तलिफ असबाब होते हैं। बीमारी बहरहाल जिस भी वजह से आए, लेकिन असल चीज देखने की ये है कि मोमिन का रवैया क्या है। मोमिन को अगर कोई कांटा भी चुभता है तो वो उस पर सब्र करता है। इसलिए बीमारी या तकलीफ के आने पर इंसान को अल्लाह से राजी रहना चाहिए, शिकवा नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो अल्लाह से राजी हो जाता है किसी आजमाइश पर अल्लाह ताला भी उससे राजी हो जाता है। फिर इसी तरह अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए क्योंकि बीमारी इससे ज्यादा शदीद भी हो सकती थी, लिहाजा इंसान को अल्लाह ताला जिस हाल में रखे इंसान उस पर शुक्रगुजार रहे। फिर ये कि इंसान किसी भी बीमारी में किसी भी किस्म की हो और जिंदगी के किसी भी हिस्से में हो उसमें मायूस ना हो, पुर उम्मीद रहे कि बीमारी दूर हो जाएगी। फिर इसी तरह अगर बीमारी तूल पकड़ जाए तो इंसान को घबराना नहीं चाहिए क्योंकि हर गुजरने वाला लम्हा इंसान के दर्जात में इजाफे का सबब बनता है और उसके गुनाह मुसलसल झड़ते चले जाते हैं हत्ता कि इंसान बिल्कुल पाक साफ हो जाता है। फिर इसी तरह इंसान को बीमारी की हालत में दूसरों से शिकवे शिकायत नहीं करनी चाहिए क्योंकि बीमारी अल्लाह के इज़्ज़त से आती है, और जब इंसान हर एक के आगे रोना रोने लगता है तो गोया वो अल्लाह ताला का शिकवा कर रहा होता है जो चीज अल्लाह ताला को पसंद नहीं। फिर इसी तरह मुंह से बुरे अल्फाज नहीं निकालने चाहिए, बीमारियों को कोसना नहीं चाहिए, और फिर ऐसे अल्फाज नहीं अदा करने चाहिए कि मुझे लगता है कि इस बीमारी में मेरी जिंदगी चली जाएगी, या ये कि किसी मरीज की आदत के लिए जाकर उसको इस किस्म की बात नहीं करनी चाहिए। खाह कितनी ही खतरनाक बीमारी क्यों ना हो, हमेशा उसे उम्मीद दिलाने चाहिए क्योंकि मायूसी के अल्फाज और बुरे भले और मनफी किस्म की बातें अल्लाह ताला को पसंद नहीं, और इंसान वैसे भी जैसे सोचता है फिर उसके एक्शन उसके मुताबिक होने लगते हैं। अब यह है कि इंसान बीमारी में दवा जरूर करे, क्योंकि हदीस में आता है कि अल्लाह ताला ने कोई बीमारी ऐसी नहीं उतारी जिसके लिए दवा न उतारी हो। हाँ, जिसे मालूम हो उसे मालूम हो होता है और जिसे नहीं मालूम होता उसे नहीं मालूम होता। बाज़ औक़ात अल्लाह ताला डॉक्टर के दिल में डाल देता है और उसका इलाज उसको समझ में आ जाता है, और बाज़ औक़ात
वो बीमारी लाइलाज होती है, हालांकि उसका इलाज मौजूद होता है मगर किसी को भी इलाज समझ में नहीं आता। बहरहाल नौयत कुछ भी हो तो इलाज जरूर कराते रहना चाहिए और कभी मायूस नहीं होना चाहिए कि इस बीमारी का इलाज हो नहीं सकता। नहीं, एक के बाद एक कोशिश इंसान करता रहे और जब अल्लाह का इज़्ज़न होगा बीमारी दूर हो जाएगी। और इसके साथ साथ इंसान ये भी यकीन रखे कि शिफा अल्लाह के हाथ में है, किसी डॉक्टर के हाथ में नहीं, किसी इंसान के हाथ में नहीं, क्योंकि जब तक अल्लाह का इज़्ज़न ना हो शिफा नहीं हो सकती, खा कोई कितना भी बड़ा डॉक्टर क्यों ना हो। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं के आखिर में आता है कि ला शिफा इल्ला शिफाउ, कोई शिफा नहीं मगर तेरी ही शिफा, यानी जो अल्लाह सुभान व तआला अपने बंदे को शिफा अता करे। फिर इसी तरह यह है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुभान व तआला के बारे में फरमाया था कि वह इदा मरिदतु फहुवा यशफीन, कि जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा देता है, यानी अल्लाह ताला ही उस बीमारी को दूर करता है। इसी तरह एक और रिवायत से भी पता चलता है कि शिफा दरअसल अल्लाह सुभान व तआला के हाथ में है। हजरत आयशा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दम किया करते थे और ये दुआ पढ़ते थे, इमसहिल बअस रब्बन्नासी बियदिकश शिफाउ ला यकशिफुल करब इल्ला अंता, ऐ लोगों के रब तकलीफ को दूर कर दे, तेरे ही हाथ में शिफा है, तेरे सिवा इसको दूर करने वाला और कोई भी नहीं। फिर इसी तरह इंसान जब किसी बीमार की आदत के लिए जाए तो उस पर भी दुआ पढ़े और उसके लिए दुआ करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान किसी ऐसे बीमार की आदत के लिए उसके पास आए जिसकी मौत का वक्त करीब न आया हो और सात मरतबा ये पढ़े, अस्अलुल्लाह अलअजीम रब्बल अर्शिल अजीम अन यशफिया फुलानन मिन वजअही, मैं उस अजमत वाले अल्लाह से सवाल करता हूँ जो अर्श अजीम का रब है कि फुलां को उसकी तकलीफ से शिफा अता फरमाए, तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला उसे शिफा अता फरमा देता है। और फिर हम देखते हैं कि तमाम अंबिया अपनी बीमारियों में तकलीफों में अल्लाह ताला को पुकारते थे, जैसा कि अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ कुरान मजीद में आती है, और अय्यूब जब उसने अपने रब को पुकारा कि बेशक मुझे तकलीफ पहुंची है और तू रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है, तो हमने उसकी दुआ कबूल कर ली, बस उसे जो भी तकलीफ थी उसे दूर कर दिया और उसे उसके घर वाले और उनके साथ उनकी मिसल और अता कर दिए अपने पास से रहमत के लिए और उन लोगों की याद दहानी के लिए जो इबादत करने वाले हैं। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और मौके पर एक सहाबी उस्मान बिन अबी आस अस-सक़फ़ी को एक दुआ सिखाई। जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए वो कहते हैं, मुझे इतनी तकलीफ थी कि करीब था कि वो मुझे हलाक कर देती, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, इस दर्द की जगह पर अपना दायां हाथ रखो और सात मरतबा कहो, बिस्मिल्लाह अऊज़ु बिइज्ज़तिल्लाह व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िरु, अल्लाह के नाम के साथ मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की इज्जत की और उसकी कुदरत की उस शर से जो मैं महसूस करता हूँ, यानी उस तकलीफ से बचने के लिए जो मुझे महसूस हो रही है और जिससे मैं खौफ महसूस करता हूँ। उस्मान कहते हैं कि जब मैंने ये पढ़ा तो अल्लाह सुभान व तआला ने मुझे शिफा अता कर दी। फिर इसी तरह हर बीमारी से शिफा की दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई। अब्दुल्ला बिन अब्बास से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स किसी ऐसे मरीज की इयादत करे जिसकी मौत का वक्त अभी करीब न आया हो और उसके पास सात मरतबा ये दुआ पढ़े, अस्अलुल्लाह अलअजीम रब्बल अर्शिल अजीम अन यशफियक, मैं अजमत वाले अल्लाह जो अर्श अजीम का रब है उससे दुआ करता हूँ कि वो तुम्हें शिफा अता करे, तो अल्लाह ताला उसे इस मर्ज से शिफा अता कर देगा। फिर इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी को कोई फोड़ा बिंसी होती तो अपने लुआब दहन के साथ जमीन की मट्टी थोड़ी सी लेकर उस दर्द तकलीफ वाली जगह पर लगाते तो उससे भी शिफा होती। हजरत आयशा कहती हैं कि जब किसी इंसान के उज्व में कोई तकलीफ होती, फोड़ा या जख्म होता, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उंगली इस तरह रखते और सुफियान जो रावी हैं उन्होंने अपनी शहादत की उंगली जमीन पर रखी, फिर उसे उठाकर फरमाया, बिस्मिल्लाह तुर्बत अर्दिना बिरीकत बादिना लियुश्फा बिही सकीमुना बिइज़्नि रब्बिना, अल्लाह के नाम के साथ हमारी जमीन की मट्टी हमारे रब के हुक्म से हम में से बास के थूक के साथ हमारे बीमार को शिफा दी जाए। यानी लुआब दहन का अपना एक असर होता है और लुआब दहन जो है एक तरह से दवा का काम करता है, और अल्लाह का नाम लेकर जब लुआब दहन लगाया जाए
तो शिफा होती है। जैसे कि एक और मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जले हुए मरीज के ऊपर यही दुआ पढ़कर लुआबे दहन लगाया तो अल्लाह ताला ने उस मरीज को शिफा याब कर दिया, और वो दुआ थी अज़हिबिल बअस रब्बन नास वश्फी अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफा अल्ला युगादिरु सकमा। फिर इसी तरह एक मौके पर एक कबीले के सरदार को जब बिच्छू ने काट लिया और उसके जिस्म में जहर फैल गया तो एक सहाबी ने सूरत अल-फातिहा पढ़कर उस पर दम किया तो उससे उसको शिफा हो गई। और ये बात जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई गई तो आप इस पर खुश हुए। और सूरत फातिहा सब लोगों को आती है, इसीलिए इसका नाम सूरत शिफा भी है, क्योंकि ये बीमारी में बतौर इलाज पढ़ी जाती है मरीज पर। मरीज खुद भी पढ़ सकता है और उसके अटेंडेंट्स भी उस पर पढ़ सकते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिच्छू ने डस लिया और आप नमाज पढ़ रहे थे। जब आप नमाज से फारे हुए तो आपने फरमाया अल्लाह ताला बिच्छू पर लानत करे, ये ना नमाजी को छोड़ता है न किसी और को। फिर आपने पानी और नमक मंगवाया, आप उस पर मलते जा रहे थे और ये सूरतें पढ़ रहे थे कुल या अय्युहल काफिरून व कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास। तो ये भी ऐसे मौके पर पढ़ी जा सकती है। फिर इसी तरह ये है कि अगर किसी भी दवा या दुआ से मरीज सेहत याब न हो रहा हो, उसकी तकलीफ कम न हो रही हो, तो भी मौत नहीं मांगनी चाहिए, क्योंकि मोमिन के लिए जिंदगी एक बहुत बड़ी नेमत है। वो जिस भी हाल में गुजरे, बहरहाल वो उसे आखिरत कमाने का जरिया बना सकता है। यानी अगर वो तकलीफ में उसकी जिंदगी गुजर रही है और उस पर वो सब्र कर रहा है और अल्लाह को याद कर रहा है तो उसके बेपनाह दर्जात बुलंद होने का जरिया है। यानी ये बीमारी उसके लिए बुलंदी दर्जात का जरिया बन जाती है, इसलिए कभी भी मौत नहीं मांगनी चाहिए। हाँ, अगर तकलीफ हद से बढ़ जाए तो इंसान ये दुआ मांग सकता है अल्लाहुम्मा अहयिनी मा कानतिल हयातु खैरल्ली व तवफ्फनी इदा कानतिल वफातु खैरल्ली। ऐ अल्लाह, जब तक मेरे लिए जिंदगी बेहतर हो मुझे जिंदा रख, और जब मेरे लिए वफात बेहतर हो तो मुझे वफात दे दे। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम बीमारों को सेहत और शिफा अता फरमाए और हमें बीमारी और आजमाइश के मौके पर अपनी तरफ रुजू करने की तौफीक दे और हर तरह के शिर्क और ऐसे कामों से बचाए जो उसको नाराज करने वाले। व आखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।